वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल 40 एक्सपेरिमेंट। तो हाजिर हुआ एक कमाल की लोकेशन के साथ में और कमाल की वीडियो के साथ में। तो लोकेशन का आप नज़ारा देख सकते हैं अपने चारों तरफ, बहुत ही कमाल की लोकेशन है, पानी भी बह रहा है। तो एक बार आप लोकेशन पहले देख लीजिए। थोड़ी दिनों पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने कार्बाइड से बॉटल में धमाका किया था, बहुत फटी थी। तो हम उसी चीज़ को पानी के अंदर ट्राई करने वाले हैं। तो ये भी होता है कि नहीं, इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और देखते रहिए क्या होता है क्या नहीं होता है। तो चलिए देखते हैं कैसी रहती है वीडियो आज की। तो गाइस, पहले एक्सपेरिमेंट के लिए हमने बॉटल तो रेडी कर ली पत्थर के साथ में बांध कर, और ये रहा कार्बाइड और पानी हमारे पीछे आप देख सकते हैं। तो इसमें हम इसको डालेंगे और पानी डालेंगे, फिर एक हल्का सा छोटा सा धमाके टाइप का होगा। चलिए देखते हैं कैसा रहता है। ऐसे थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे इस बार। और गाइस, हमें जल्दी से पानी डालकर कैप लगानी पड़ेगी क्योंकि इसका रिएक्शन तुरंत ही स्टार्ट हो जाता है। तो गाइस, पहले एक्सपेरिमेंट में तो कमाल का धमाका हमको देखने के लिए मतलब पानी एकदम पूरा फैल गया। और अगर आपको वीडियो में आया मजा तो वीडियो को जरूर से एक लाइक कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।